बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। सनी देवदास ये माय पाएगा giấu rồi là 哎呦我的妈！ वो देखो तुम्हारे रिश्तेदार। अरे ससुर जी कैसे है ससुर जी? पाए लागू कहा पाए लागू ससुर जी सासू माता है ससुर जी बुला अमेरिका। आपके पति कैसे मरे? जेल खा के मर गए। लेकिन उनके शरीर पर तो चोट के निशान थे। जेल खाने से मना कर रहे थे। अच्छा यार, ये कोरोना वायरस की भी हद हो गई यार। साला सबसे ज्यादा दिक्कत तो प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए। साले किस भी नहीं कर पा रहे हैं, अगर किस करें भी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। no, no, no. बेटा बताओ, बहुवचन किसे कहते हैं? सर अमिताभ बच्चन की बहू को बहु बच्चन कहते हैं। मालू मालू का
उठ। मालू मालू क्या पूरे दिन कुत्ते की तरह घूमते रहता है? वो देख शर्मा जी के लौंडे को, बैंक में नौकरी करता है। और तू क्या करता है? दारू पीऊं मैं, दारू। पिला हुआ तो बता दे। इंद्रा, मतलब गेट बजेगा, बेल बजेगी तो तू जाके देखेगा। तू चौधरी है, तू चौधरी है। जरा सी आहट होगी गली में तो तू जाके देखेगा। तू गली का चौधरी है। आज से तेरी मेरी दोस्ती खत्म, चल निकल बाहर। बड़ा आया यहाँ पे। साले ने मुझे अपने घर से बाहर निकाला। इसकी तो मैं अभी ईंट से ईंट बजा दूंगा। एक बात बताओ। सुनाइए। ना तुम सुंदर हो, ना तुम हॉट हो, पर इतना सारा एटीट्यूड लाती कहाँ से हो? ये उनसे पूछिए जो हमारे सपने देखते हैं। एक बात बताओ। सुनाइए। ना तुम सुंदर हो, ना तुम हॉट हो, पर इतना सारा एटीट्यूड लाती कहाँ से हो? ये उनसे पूछिए जो हमारे सपने देखते हैं। एक बात बताओ। सुनाइए। ना तुम सुंदर हो, ना तुम हॉट हो, पर इतना सारा एटीट्यूड लाती कहाँ से हो? ये उनसे पूछिए जो हमारे सपने देखते हैं। एक बात बताओ। सुनाइए। ना तुम सुंदर हो,